दोस्तों, अगर आप भी एक वॉशिंग मशीन की तलाश में हैं, तो आज का ये प्रोडक्ट आपको बेहद पसंद आने वाला है। ये है एक फोल्डेबल वॉशिंग मशीन, जिसमें आपको बस अपने कपड़े और पानी डालकर इसे ऑन कर देना है। फिर ये उन्हें हूबहू एक बड़ी वॉशिंग मशीन की तरह चमका देती है और जब कपड़े धुल जाएं, तो इसके आउटलेट से पानी ड्रेन कर लीजिए। इसके साथ आपको एक स्पिनर भी मिलता है, जिसमें आप कपड़ों को सुखा सकते हैं। हालांकि इसके छोटे साइज के चलते आप इसमें ज्यादा कपड़े नहीं डाल सकते, लेकिन हॉस्टल या फ्लैट में रहने वालों के लिए ये बेस्ट ऑप्शन होगा। तो कॉमेंट करके बताइए, क्या आप इसे लेना पसंद करेंगे?